फ्रेंड्स, आप सोच रहे होंगे ये मैं क्या कर रहा हूँ। आज इस विषय पे बात करते हैं कि ये पॉपिंग साउंड्स आती कहाँ से है। आप जो हमारे जॉइंट्स होते हैं उनके बीच में साइनोवियल फ्लूइड होता है। तो साइनोवियल फ्लूइड क्या करता है कि हमारे जॉइंट्स को स्मूथ करता है। जब हम जॉइंट्स को मोड़ते हैं तो उनके बीच में जो गैसेस होती हैं जैसे CO2, ऑक्सीजन, अन्य गैसेस भी होती हैं। जब हम जॉइंट्स को मोड़ते हैं तो वो प्रेशर होने की वजह से बबल्स का फॉर्म ले लेती हैं। बबल्स क्या करते हैं, जितना ज्यादा दबाव पड़ेगा वो जैसे ही फूटेंगे तो वहां से वो पॉपिंग साउंड्स आती है। फ्रेंड्स, अब आपने नोटिस किया होगा कि जब हम एक बार पॉपिंग साउंड्स कर लेते हैं या उंगलियां चटका लेते हैं तो दोबारा वो आवाज नहीं आती चटकाने पे। क्यों? क्योंकि उस गैसियस फॉर्म को बबल्स में चेंज होने के लिए 20 से 30 मिनट का अंतराल चाहिए। अब आपको बताते हैं कि ये करना हानिकारक है या नहीं। तो इससे ज्यादा कोई हानि हमें नहीं होती है, तो आप इजिली रिलैक्स होने के लिए कर सकते हैं।